खर्राटे एक ऐसी बीमारी है जिसको खर्राटे आते हैं वो कम परेशान होता है, उसके पास वाला ज़्यादा परेशान होता है। तो आज खर्राटे के लिए विशेष वीडियो बना रहा हूँ। ये वीडियो उन सबको भेजना जो खर्राटे से परेशान हैं, वो ठीक हो जाएंगे और आपको बड़ा आराम मिलेगा। इसको 25 से 50 बार श्वास अंदर भरते हुए आवाज करनी है। दूसरी एक्सरसाइज, तीसरी जो प्रक्रिया है वो कोई एक्सरसाइज नहीं है। आपको बस ये ध्यान रखना है, सीधे नहीं सोना है, आपको बाईं करवट सोना है। उससे पाचन अच्छा होगा। और थोड़ा मिठाई का प्रयोग थोड़ा कम कर दो भोजन के अंदर। और सुबह शाम एक्सरसाइज जरूर करो। एक्सरसाइज करने से जो अंदर फैट जमा हो गया है नाक के आसपास, गले के आसपास, वो सब निकल जाएगा। साइनस की प्रॉब्लम हट जाएगी, कफ हट जाएगा। और बाईं करवट सोओगे तो पाचन बहुत अच्छा रहेगा। तो आपका जल्द ही खर्राटे का ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा।